मन देवताओं का स्वामी कैसे। मंगल भवन अमंगल हारी, श्री राम मुलख प्रभु जे जग सुखकारी। मन भटके अज्ञान में, हुए गर्व में चूर, मिले भक्त को जब प्रभु, नाशे सकल गरूर। इस विध देखो मन को मीत, भया जो उज्ज्वल है इस रीत। मन का रूप दिव्य है भाई, सभी कथें इसकी प्रभुताई। जन को मुक्त यही कर पाए, माया में भी यही फंसाए। सब देवों का यह है स्वामी, इसका जीव बनत अनुगामी। श्रवण किया जब गुरु उपदेश, कहा भक्त एक है सर्वेश। देवों का किमि मन है स्वामी, स्पष्ट करें यह अंतर्यामी। देवों का तो स्वर्ग में वास, मन रहता है घट में खास। इनका होत कैसे संबंध, प्रभो बतावे यह अनुबंध। मन का देवों से प्रभो, कैसे होवे संग। एक बसे इस लोक में, दूजे स्वर्ग निसंग। सदगुरु सुन कर उनकी बात, मुस्काए कुछ जग के त्रात। कहन लगे हे भक्त प्यारे, गहन विषय हैं दिव्य न्यारे। योग विद्या से होवे ज्ञान, व्यापे योग बिना अज्ञान। प्रकटे देवों का तब रूप, योग दृष्टि जब मिले अनूप। योग दृष्टि देव दृष्टि कहाए, देवों के वह दर्शन पाए। देवों का दर्शन हो जाए, भ्रम कोई ना फिर रह पाए। देवों को नहीं बंधन मीत, शक्ति रूप में रहे सबरीत। शक्ति व्यापक रूप पहचान, सीमित नहीं वह लो यह मान। देव व्यापक जगत में, घट में भी है जान। प्रति अंग में देव रहे, मन को इंद्र मान। अंगों में जो शक्ति है, दैवी शक्ति जान। शक्ति रसना आदि की, सभी अलौकिक मान। उसी अलौकिक शक्ति का स्वामी मन पहचान।
उसे चित्त में देखिए प्रभु का तेज महान। तेज प्रभु का चित्त समाए, माया जग की नहीं सताए। ज्ञान योग का चित्त आधार, प्रभु का तेज लो उसमें धार। एक बात मैं और बताऊं, बुद्धि का भी गुण समझाऊं, तब ही चित्त होत एकाग्र, बन पाए जब बुद्धि कुशाग्र। बुद्धि में प्रभु तेज समाए, कुशाग्र बुद्धि तब हो पाए। कुशाग्र बुद्ध में प्रभु का ज्ञान, योग युक्त होए साध महान। मन बुद्धि का एक ही रूप, यह जानो तुम योग अनूप। ऐसा योग मिले प्रभु ताही, हो कृपा बुद्ध तेज समाही। प्रभु कृपा बिन नहीं मिले, ऐसा योग अनूप। शरण गहे जन राम की, होए राम स्वरूप। योग युक्त इस विध भये, प्रभु का करके ध्यान। इसी ध्यान में देख ले तेजस्वी जो प्राण। श्री प्रभु राम लाल जी की जय। शरणम श्री सद्गुरु देव जी की जय। शरणम आत्म ज्योति का ध्यान और विश्व दर्शन। मंगल भवन अमंगल हारी, श्री राम मुलख प्रभु जे जग सुखकारी। प्राणों में प्रभु ज्योत समाए, तेजो में ही जन हो पाए। अंतर बाहिर दिव्य प्रकाश, ध्यान योग में हुए विकास। हुए ध्यानी साधक पूर्ण, मिले योग से सुख संपूर्ण। सुख संपूर्ण वह जन पाए, तेज युक्त जब जन हो जाए। इसके आगे का अब ध्यान, कथन करूं सुनिए लाकान। सभी से ऊपर आत्म ज्योत, करत जो तन मन को उद्योत। प्रकाशित जिससे बुद्धि प्राण, उसका अब तुम करो ध्यान। आत्म ज्योत का करत जो ध्यान, करे समर्पित तन मन प्राण। आत्म में दिव्य तेज ले धार, सिमर प्रभु का रूप अपार। आत्म समर्पण जो करे, सिमरे प्रभु का रूप।
निज ज्योत प्रभु ज्योत में अविलंब होए गूप। प्रभु में आत्मा होए विलीन, क्रीड करे वाजिम जलमीन। प्रभु से रहे न कभी वियोगी, सिद्ध पुरुष वह जानो योगी। आत्मा में प्रभु तेज समाए, परम तेजस्वी जन हो पाए। करे निरंतर जब वह ध्यान, परम पुरुष का पावे ज्ञान। आत्मा महान बने इस रीत, परम पुरुष से करके प्रीत। आत्म योग यही कहलाए, पुरुष पुरुषोत्तम से मिल पाए। आत्मा को ही पुरुष पहचान, प्रभु जी को पुरुषोत्तम जान। आत्म तेज प्रभु से पाए, शूद्र जीव महान हो जाए। आत्म को परमात्म से युक्त करे नर नार, योग उसी को जानिए। करता भव से पार, करता भव से पार जो, योग उसी का नाम। आत्मयोग अनुपम, मिलता गुरु के धाम। गुरु के धाम जो नर सिधाए, आत्म योग वहां वह पाए। हे भक्तो मम यह उपदेश, देखो तुम निज रूप हमेश। प्रभु चरणी वह रूप समाए, योग युक्त सब विद हो पाए। जन एक तब कही यह वाणी, हे प्रभो तुम महाकल्याणी। आत्म योग जो आज बताया, जीवन का सब सार सुनाया। आपका सुंदर यह उपदेश, भूल पाए ना हम को लेश। तोरी शिक्षा को अपनावे, प्रभु का तेज सदैव ध्यावे। प्रथम करे वह देह द्योतित, पाछे प्राणों को उद्योतित। चित करे वह दिव्य स्वरूप, बुद्धि को भी करे तद्रूप। आत्म को निज तेज दे पाए, इस विध जीव में प्रभु समाए। प्रभु समाता जीव में, मिली अनोखी बात। सागर बिंदु में बसे, योगी की करामात। नाथ बात एक फिर बतलाए, रूप प्रभु का जिमि हम ध्याए। सुनकर यह उपदेश महान, अघाता मम न मन भगवान।
आपसे श्रवण करें फिर नाथ, सिमरें प्रभु को भये सनाथ। जिस आकार को सदा ध्यावें, उसका वर्णन फिर कर पावें। चित चंचल मन भूलन हार, उपदेश आपका ही आधार। आप बतावें फिर एक बार, चित्त बसे जिमि प्रभु आकार। प्रभु के तेज में मन हो लीन, दृश्य गहे नहीं और नवीन। और कहां से मिलेगा ज्ञान, जग में नहीं गुरु आप समान। आप जगत के हैं गुरु, योगिन के सरदार। ज्ञान गहे हम आपसे, बैठ आपके द्वार। ज्ञान आपसे जो हम पावें, उस मग पर हम चल दिखलावें। जग तो गोरख धंधा नाथ, भाग्य शिष्य का गुरु के हाथ। हम हैं शिष्य शरण में आए, संशय हमरे आप दुराए। बस प्रभो है यही अरदास, समझे ध्यान का मग हम दास। जो श्री मुख से हम सुन पावें, उन शब्दन पर पुष्प चढ़ावें। वेद वचन समवाणी नाथ, कर श्रवण हम भय सनाथ। कृपा कर उपदेश सुनावें, निज शक्ति से चित्त ठहरावें। ध्यान करें हम नित्य स्वामी, जिमि उपदेशे अंतरयामी। सदगुरु से उपदेश ले, हमरा लागे ध्यान। शरण आपकी ग्रहण करो, बहुत मिला है ज्ञान। हे नाथ हमने यह जाना, प्रभु के ध्यान से मिले ज्ञाना। प्रभु का ध्यान ज्ञान का दाता, प्रभु का ध्यान मोक्ष प्रदाता। प्रभु का ध्यान योग का मूल, प्रभु के ध्यान से नाशें शूल। प्रभु के ध्यान से मन हो शुद्ध, प्रभु के ध्यान से जन प्रबुद्ध। प्रभु के ध्यान से दोष विनाश, प्रभु के ध्यान से पूजे आश। प्रभु के ध्यान से लगे न शाप, प्रभु के ध्यान से मिटता पाप। प्रभु का ध्यान आप से पाए, प्रभु का ध्यान पाए तर जाए। प्रभु के ध्यान से पावे सुख, प्रभु के ध्यान से मेटे दुख।
हे नाथ सब सुख मिले, ऐसा देवें ध्यान। हे नाथ सब दुख मिटे, ऐसा उपजे ज्ञान। ऐसा उपजे ज्ञान जी, होए बुद्ध प्रबुद्ध। कृपा हम पे कीजिए, चित्त परम हो शुद्ध। इस विध उन निज भाव बताया, सदगुरु चरणी शीश झुकाया। सदगुरु जान के उनका भाव, प्रकट किया उन निज सद्भाव। भक्त जनों में फिर बतलाऊं, प्रभु ध्यान की रीत सुनाऊं। परम दिव्य यह जानो ध्यान, ऋषियन जिसका की नामान। वेदों में जिमी मिले बखान, सुनिए ला कर वह तुम ध्यान। परम दिव्य उस ध्यान की रीत, समझे जो जन सहित प्रीत। करें जो उसका नित अभ्यास, गुरु वचनों में रख विश्वास। उसकी बुद्धि भये उजागर, सहज तरे वह भव का सागर। बुद्धि उजागर जब भये, अंतर भये प्रकाश। मन का तामस दूर हो, आत्म ज्योत विकाश। आत्म ज्योत विकास हो, दिव ध्यान की रीत। गुरुमुख से जन जान करो, करे योग से प्रीत। योग से करता योगी प्रीत, त्याग सकल जो मग विप्रीत। योगी योगिक मग अपनावे, मन अनन्य से प्रभु को ध्यावे। प्रभु से भिन्न ना दृष्टि आवे, प्रभु से भिन्न न कुछ सुहावे। अंतर में भी प्रभु का रूप, बाहिर कण कण वही स्वरूप। प्रभु के रूप में ही अनुराग, अन्य स्वरूप में लेश नाराग। प्रभु रूप में दृढ़ कर प्रीत, तब मिले दिव ध्यान की रीत। सूरज चांद प्रभु उपजाए, लोक लोकांतर दिव बनाए। सूरज से भी भव्य खगोल, रचनहार हैं रचे अडोल। दिव्य महिमा में प्रभु विराजे, अपनी रचना में वह साजे। अपनी रचना में रहे, जग का सृजनहार। भक्त निहारे ध्यान में, ज्योति परम अपार।
सूरज सम वह ज्योत है, या भव्य तरमीत, भव्य उसी ही ज्योत में देख प्रभु लाचीत। भव्य ज्योत में प्रभु विराजे, जिन्हें निरख ज्योत भी लाजे। प्रभु का तेजो में यह ध्यान, सूरज मध्य हो प्रभु का स्थान। परम देव यह ध्यान कहावे, मन एकाग्रता यहाँ पावे। इस विध कर जो प्रभु का ध्यान, योग युक्त वह भय पुमान। उसका अंतर भय पवित्र, उसका भय आदर्श चरित्र। उसको अंतर से हो ज्ञान, चित रहे नहीं लेश मलान। प्रभु ध्यान से बुद्धि उजागर, प्रभु ध्यान से मन एकाग्र। प्रभु ध्यान से अंतर शांत, प्रभु ध्यान से मिटत भ्रांत। ध्यान प्रभु का जो करे, दिव्य रूप में मीत। योग निष्ठ वह जन बने, रहे प्रभु में प्रीत। करे प्रभु से प्रीत वह, मन हो दृढ़ विश्वास। दिव्य योग यह जानिए, नित्य करो अभ्यास। इस विध सदगुरु जी बतलाया, दिव्य योग का पाठ पढ़ाया। दिव योग दिव लोक ले जाए, बैठ समाधि जन सुख पाए। प्रभु जी रहें सदा ही संग, भक्त होए जिमि प्रभु का अंग। दिव्य लोकों की सृष्टि दिव, निरखें भक्त ला प्रभु में लेव। प्रभु भक्त को संग ले जाएं, स्वर्ग लोक उसको दिखलाएं। वहां की दिव्य अलौकिक रचना, सकत प्रकट न कर जन वचना। उसे निरख कर जन विस्माए, चित एकाग्रता को पाए। दिव्य लोक में चित हो दिव्य, प्रभु दिव्य और भक्त भी दिव्य। दिव्य लोक में जाय कर, देव दर्शन में लीन। भक्त भय दिव रूप ही, ध्यान योग प्रवीण। इस विध दिव्य लोक को ध्यावें, स्वर्ग लोक जो प्रभु दिखलावें। ऐसा ध्यान बने जब जन का, दोष मिटे सब उसके मन का। बहुर जन्म ना जगत में पाए, तन छोड़ सुर लोक में जाए। एक लोक का और बखान,
मैं करूं सुनो ला तुम ध्यान। सत्य लोक में भी जन जाएं, सत्य ज्ञान जहां पर पाएं। क्षण में भ्रांति का भय हान, ऐसा सत्य लोक का ज्ञान। संशय निवृत्त भय तत्काल, तीन गुणों की मिटत कुचाल। वहां रूप भी रूपातीत, किमि वर्णे वहां की सब रीत। उस लोक की रीत जो कथ सके नहीं कोय, प्रभु कृपा जिस पर करें अनुभव करता सोय। अनुभव का ही लोक वह, ज्ञान खंड लो जान। ज्ञान सत जहां मिलत है, और मिटत अज्ञान। उस लोक में ज्ञान प्रकाश, सूरज चांद का नहीं विकाश। वह है शुद्ध सत्व का लोक, आनंद विराजत लेश ना शोक। उस लोक जब प्रभु ले जाएं, परमानंद तभी हम पाएं। सभी भक्त सुन गुरु की बात, कहन लगे हे जग के त्रात। जिन लोकों का कीन बखान, कहां लोक ये हैं विद्यमान। श्रवण करी जब उनकी वाणी, लागे कहन गुरु महादानी। चिरंजीव ये सारे लोक, घट में ही उनका आलोक। घट में स्वर्ग नरक परलोक, घट में विष्णु लोक शिवलोक। घट में ब्रह्म लोक लो जान, घट में ही सतलोक पहचान। घट में ही ब्रह्मांड लखाए, घट में ही सब कुछ दिख पाए। घट में ही विद्यमान है, लोक लोकांतर जान। योगी घट में बैठ करो, गहे विश्व का ज्ञान। ज्ञान विश्व का योगी ग्राहे, घट में ही सब दर्शन पाए। सृष्टि अनंत प्रभु की रचना, प्रकट करें किमि मुख के वचना। प्रभु शक्ति से योगी देखे, बैठ समाधि में सब पेखे। प्रभु कृपा सब कुछ दिखलावे, बिन प्रभु कृपा ना कुछ पावे। प्रभु कृपा ही योग आधार, प्रभु कृपा ही सत का सार। प्रभु कृपा ही सुख का मूल, प्रभु कृपा से निकसे शूल। प्रभु कृपा ही ज्ञान की जननी, प्रभु कृपा से अद्भुत करनी।
प्रभु कृपा जो जन पा जाए। हस्त आमलवत सब लखाए, कर आंवलवत सब लखे, योगी बैठ समाध, प्रभु कृपा जिस पै भये, पावे ज्ञान अगाध। सुनकर सतगुरु की शुभ वाणी, जन बोले हे जग कल्याणी, प्रश्न उठा है मन में एक, उसे निवारे जन की टेक। सृष्टि को जब जन वह देखे, निज तन को भी क्या वह पेखे, निज तन की क्या सुध रह पाए, अथवा देह की सुध भुलाए। उनकी श्रवण करी जब बात, कथन किया तब सदगुरु तात। मन जब दिव्य लोक ले देख, लोक लोकांतर को ले पेख। विसर जाए तब देह की सुध, रहे न लेश भी लौकिक बुद्ध। श्री प्रभु राम लाल जी की जय। शरणम श्री सद्गुरुदेव जी की जय। शरणम।